Good morning to all of you. After learning vowel and consonant, today I will teach you 3-letter word sound of A. ठीक है, तो चलिए आप लोग मेरे साथ इसको रीड करिएगा और आपको इसको लर्न भी करना है. ठीक है, ये 1 2 3 वर्ड है. ठीक है, तो स ए ट सेट, स ए ट सेट. ठीक है, ए को हम ए बोलते हैं. ठीक है, तो स ए ट सेट, म ए ट मैट, ह ए ट हैट, क ए ट कैट, र ए ट रेड. तो बच्चों जो जैसे मैंने ये स बोला है तो ये हिंदी में हम इसको स उच्चारण करते हैं, लेकिन आपको इसको जैसे स ए ट सेट यानी कि SAT सेट, म ए ट मैट MAT मैट, ह ए ट हैट HAT हैट, क ए ट कैट CAT कैट, र ए ट रेड RAT रेड. ओके, तो ये एट वर्ड था. अब ये एन है, ANN. तो म एन मैन, MAN मैन, फ एन फैन, FAN फैन, ब एन बैन, VAN बैन, प एन पेन, PAN पैन, क एन कैन, CAN कैन. ओके बच्चों, आपको भी ऐसे ही रीड करना है. क एप कैप, ये ऐप है AP ऐप. ठीक है, क एप कैप CAP कैप, ल एप लैप LAP लैप, म एप मैप MAP मैप, स एप सेप, स एप सेप SAP सेप, ट एप टैप TAP टैप. ओके, नेक्स्ट है एग. ये EGG वाला एग नहीं है. EGG एग, एग मीन्स अंडा, ये वो नहीं है. ये ए है और G ग है, तो हम इसको एग बोलेंगे. तो ब ए ग बैग, BAG बैग, ग एग गैग. ठीक है, GAG गैग, र एग रैग RAG रैग, ट एग टैग TAG टैग, व एग वैग WAG वैग. फिर नेक्स्ट है आपका एड, AD एड, SAD सैड. तो कैसे पढ़ेंगे इसको हम? स एड सैड, प एड पैड PAD पैड, म एड मैड MAD मैड, ड एड डेड DAD डेड, ह एड हेड HAD हेड. ओके बच्चों, आपको भी ऐसे ही लाउडली जो है इसको रीड करके लर्न करना है. और ये 3-letter वर्ड है, आप भी साउंड ऑफ A से बनाइए. ठीक है, सब में देखिए आप A साउंड आया है, पूरे वर्ड में A साउंड है. तो आपको A साउंड की सभी वर्ड जो है अपनी कॉपी में नोट करने हैं, लर्न करना है. और इसके बेसिस पे जो कुछ एक्सरसाइज है वो हम आपको बाद में कराएंगे. फिलहाल आपको ये वर्ड जो है लाउडली रीड करना है और लर्न करना है. अगर कोई डाउट है तो आप कंप्लेंट बॉक्स में कंप्लेंट करके पूछ सकते हैं. ओके, थैंक यू.